अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल वासित। वेलकम करता हूं आपको अपने यूट्यूब चैनल में। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे और खूब अच्छे से अपने परिंदों का ख्याल रख रहे होंगे जनाब। तो जनाब आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। आज की वीडियो में जनाब आपको ये काला जोड़ा दिखाऊँगा जो नया बना है। ये मादी का मैंने पहले शौक करवाया हुआ है और ये मुझे आई हुई है नज़ीर खान साहब वाशिंगटन वाले, उनकी तरफ से। ठीक है जी, इसका मैं पहले शौक करवाऊँगा, बाद में ये मेल का शौक करवाऊँगा। ये मेल मैंने ख़रीदा हुआ है, ये इस संडे एतवार बाज़ार से ख़रीदा था, क्योंकि बाजियाँ कैंसिल थी तो एतवार बाज़ार चले गए तो बाज़ मादी ढूंढने के चक्कर में, लेकिन ये मिल गया। ठीक है, तो वीडियो के एंड में इसकी कीमत भी बताऊंगा, तो वीडियो पूरी देखिएगा। बाकी जो भाई चैनल पे नए हैं, चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और दोस्तों ये तो ज़ाक कबूतर है, ज़ाक कबूतरों में से है मादी जो है। इसकी ब्रीड के बारे में दोस्त भाई जो जानते होंगे वो ज़रूर बताइएगा। ठीक है, मैं इसका आगे डिटेल में शो करवाऊँगा, पहले मादी दिखाऊँगा फिर नर दिखाऊँगा। ठीक है, तो ये ज़रूर बताइएगा जोड़ा कैसा लगा और वीडियो मेरी कहाँ से देख रहे हैं। तो चलता हूँ, मैं आता हूँ उस तरफ और आपको शो करवाता हूँ। लें जी दोस्तों, ये फ़ीमेल है। ये जनाब उस्ताद नज़ीर खान साहब वाशिंगटन वाले, ये उनकी तरफ से आई हुई है मुझे। और ये जो कबूतर हैं जी बिल्ला ट्रकों वाला, ये उस घराने से इसका ताल्लुक़ है। उनके पास जो काले हैं ना बच्चू पहलवान, तो ये जनाब उनके घर के ये कबूतर है। तो ये खान साहब की तरफ से मुझे आया हुआ गिफ्ट। नर भी था, नर जो मैंने सफ़ेद पल्लों वाला दिखाया, लेकिन ये मैंने आपस में नहीं लगाया दोस्तों। इसके साथ अब ये लास्ट संडे में अतवार, क्योंकि आपको पता है जैसे कि दोस्तों को कैंसिल था, तो अतवार बाज़ार में चले गए ऐसे ही दवाज मादी ढूंढने के चक्कर में, मैं और हैदर भाई। तो वहाँ से ये जो इसके साथ नर लगाया ना, वो आगे मैं शौक करवाता हूँ, वो हमें वहाँ से मिल गया। आगे वीडियो में उसकी कीमत भी बताऊँगा कितने का मिला। तो दोस्तों मैं ख़रीद लेता होता हूँ। ये अब देखें दोस्तों, इसकी आँख के रिंग वगैरह देख लें। मेरे अपने नॉलेज के मुताबिक ये कबूतरी सियान में बहुत ज़बरदस्त है। नर भी आपको दिखाऊंगा। बाकी दोस्तों मैं कोशिश करता हूँ, आप भी बल्कि किया करें, क्योंकि हमारा शहरदारी का शौक़ है, तो सियाना पहले हो, परिंदा सियाना होना चाहिए। अगर दोनों नहीं तो एक कम से कम सियाना लाजमी हो। ठीक है जी, अब इसकी दूसरी आंख भी आपको दिखा देता हूँ। ये चेक करें दोस्तों। ठीक है जी, आंख की फिटिंग देख लें, पलक डबल है इसकी, और ये नोक देख लें इसकी। अब आपको इसके पल्ले का शो करवाते हैं जी। ये चेक करें दोस्तों, तीली के अंदर शाइन मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, ये धूप की वजह से आपको नज़र आ रही होगी। ठीक है, ये आलमोस्ट होती है, लेकिन कुछ में ज़्यादा और कुछ में कम होती है। ठीक है, बाकी परों का ब्लैक कलर के अंदर खस्तापन आप देख सकते हैं पीछे से, जिसको क्या लेंगे खस्ता पानी मैं कहूँगा। ठीक है जी, ये देखें आर पार जैसे नज़र आता है, ये हल्का हल्का नज़र आ रहा है, और लाल लस हल्की सी चल रही है। ज़ाक कबूतरों में जो प्योर होते हैं उनमें अक्सर ये जो है ना लाल लस जो परों के अंदर है वो चलती है। ठीक है जी, बाहर का पर इसका देख लें, 8वां 9वां 10वां, या मेरे परिंदों से चेंज है, क्योंकि ये गिफ्ट आया हुआ है। तो गिफ्ट जैसा भी आता ना मैं रख लेता होता हूँ, क्योंकि गिफ्ट गिफ्ट ही होता है दोस्तों। ये जनाब दूसरी साइड पे भी उसी तरह पर। ठीक है जी, ये गंदी हुई है क्योंकि पिंजरी में मैंने लगाया था दोस्तों, जोड़ा छोड़ के मैं पिंजरी में लगा के फिर आगे अंदर छोड़ूंगा इंशाल्लाह। तो ये इसकी दुम है, बहुत ज़्यादा कद काठ वाली कबूतरी नहीं है, नॉर्मल कद काठ की कबूतरी है, जैसी होनी चाहिए उतनी क्या दोस्तों, ज़्यादा छोटी भी नहीं है। और ये जनाब इसकी पंजों की रंगत देख लें। ठीक है जी, और उसके अलावा दोस्तों ये खान साहब मुझे ऐसे ही नहीं देते होते परिंदे, जो उनके पास रिज़ल्ट दे रहा होता है ना वही तोहफ़ा आता होता है। हमारे बुज़ुर्ग हैं, अल्लाह पाक उनको सलामत रखे, तो कैमरे से थोड़ा सा ना वो करते हैं हिचकिचाहट महसूस, इस वजह से दोबारा इंटरव्यू नहीं बन सका, नहीं तो गपशप वाला सिलसिला उनके साथ ज़रूर करेंगे, पुराने उस्ताद हैं वो। तो बाकी ये जनाब
इसकी हड्डी है थोड़ी सी अंदर की तरफ और हड्डी से ऊपर जोड़ लगा हुआ है। ठीक है दोस्तों कुछ दोस्त कहते होंगे कि भाई हड्डी से ऊपर जोड़ को भी पसंद किया जाता है और वही परफॉर्म करता है। ऐसा नहीं है। मेरे पास जब मैं उड़ाने का शौक़ करता हूँ तो हड्डी के बराबर में जो जोड़ लगा होता है ना, जैसे ये हड्डी है ना, इसके बिल्कुल साथ ही जोड़ शुरू हो जाता है और जोड़ थोड़ी सी जोड़ की लेंथ जो है ना वो कम होती। वो परिंदे बहुत ज़्यादा सियाने और बहुत ज़्यादा प्रवास के मालिक निकले हैं। तो ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है। बाकी मुझे पसंद जो है, अपनी अपनी पसंद होती है, तो मुझे पसंद है जनाब जो जोड़ थोड़ा सा ऊपर की तरफ हो। और ये जो है ना जिस्म, ये हड्डी, ये देखें, ये मैं दबाऊंगा ना थोड़ी सी आपको महसूस हो रही होगी ये नीचे को। ठीक है, ये कोशिश करें कि परिंदा ऐसा लें, हर कलर कोई भी हो दोस्तों, परिंदे का स्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए। ये हड्डी को आप थोड़ा सा प्रेस करें ना, ये प्रेस होनी चाहिए, इसमें लचक होनी चाहिए। जो हड्डी आपको सख्त महसूस हो दोस्तों, वो कबूतर ज़्यादा परफॉर्म नहीं कर सकते। बेशक वो सियाने भी होंगे, 2-4 घंटे मार भी लेंगे, लेकिन उनकी संभाल जो है ना वो मुश्किल होगी। ये देखें आप, ये हड्डी के ऊपर जो है ना साथ साथ मसल चल रहे हैं। हड्डी आपको ये ज़रूर फील होगा कि ये हड्डी है, लेकिन ऐसी सख्त नहीं है, मुलायम कबूतरी है। ठीक है दोस्तों, ये एक चीज़ मेरे ख्याल से आज मैंने पहली मरतबा बताई है दोस्तों को। इंशाल्लाह जैसे जैसे ज़हन में आती रहेंगी मैं बताता रहूँगा। तो कोशिश करें जिस्म के अंदर लचक। ठीक है, ये हड्डी देखें प्रेस हो रही है। इसी तरह जोड़ के अंदर भी होनी चाहिए, जोड़ आपको चुभना नहीं चाहिए। जो हड्डियाँ आपको चुभेंगी दोस्तों, वो कबूतर उन्होंने फ़ारग कर लिए हमें। वो मोस्टली हमारे टैडी कबूतर जो सेठ वाले टाइप है ना, उन कबूतरों में वो सख्तियाँ बहुत ज़्यादा, वो जिनमें क्रॉस होते हैं वो सख्तियाँ मज़ीद आती हैं। तो वो परिंदे अच्छे नहीं हैं परवाज़ के लिहाज से। ठीक है दोस्तों, सदाबहार कबूतर मुलायम कबूतर है। अभी देख लें इसकी गर्दन के ऊपर रेशम कलर उनमें भी आता है, लेकिन ये है कि उनमें जो है ना हड्डियों के अंदर सख्ती बहुत ज़्यादा है। उसके अलावा कुंदे के ऊपर गोश्त कोई नहीं है। ये देख लें, बिल्कुल बारीक कुंदा है, जैसा कि होना चाहिए परिंदे का। ठीक है जी, तो बड़ी परफेक्ट कबूतरी है। अब इंशाल्लाह इसके साथ मेल लगा दिया, वो आपको शो करवाता हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगा ये जोड़ा। लें जी दोस्तों, नर का ओवरव्यू देखें। नर जाग नहीं है, ये ज़रूर बताइएगा, ख़ासकर जो इंडिया में मेरे दोस्त कबूतरबाजी का शौक़ करते हैं और मेरी वीडियो अगर उन तक पहुंच रही है तो ये बताइएगा ये कौन सा परिंदा है। ठीक है दोस्तों, ये जाग नहीं इसको कह सकेंगे हम, क्योंकि इसकी दुम का कलर देख लें और इसके ऊपर कलर देख लें। ठीक है, ये नीचे हरा टाइप कलर है, तो ये पुरानी को नस्ल होगी, बाकी ये जाग नहीं कहला सकती। ज़रूर बताइएगा कि ये कौन सी नस्ल है। मुझे ये परिंदा पसंद आया तो मैंने जनाब ये परचेज़ कर लिया। और ये बड़ा ही बुरा मनाता है दोस्तों हाथ के अंदर। ये देखें दोस्तों, इसकी आंख देखें, सियालकोटी कबूतरों वाली आंख है इसकी, जैसे हमारे पास होते हैं। उसके बाद फिटिंग आंख की इसकी भी वैसी है जैसी मादी की थी, लेकिन मादी की आंख आपने देख ली, नोक का कलर देखा, उसकी थोड़ी सी नोक में मोमीपन था, इसमें नहीं है। सर की शेप दोनों की सेम है। तो दोस्तों अगर मादी 100 है ना, तो नर भी मैंने 125 ही लगाया साथ। उम्मीद है आपको पसंद आएगा जोड़ा मेरा, और इंशाल्लाह बशर्ते ज़िंदगी हम सब की इन परिंदों की, तो इनका रिज़ल्ट भी आपके साथ शेयर किया जाएगा। ये जनाब इसकी दूसरी तरफ की आंख देखें। ठीक है दोस्तों, बाकी काफ़ी दोस्तों ने देखा है परिंदा मेरा ये, तो बड़ा पसंद आया उनको। इसको हल्का फुल्का रेशा है, वो भी कर रहा हूँ मैं इसका ट्रीटमेंट साथ साथ दोस्तों। खसूसी तौर पे पर देखने हैं, इस तरफ से पर ये थोड़ा सा ना इसने मार के ये टेढ़ा कर लिया हुआ है, बाकी समझ आ जाएगा दोस्तों को। ये देखें, जब आप पर खोलें ना तो ये ऐसे लगता है जैसे एक पर है या 2 पर है। ठीक है, 10वां पर 9वें के नीचे छुपा हुआ है। ये भी अच्छी खूबी है, ये खूबी अच्छी है, ऐसा नहीं है कि दूसरे नहीं उड़ते। और ये देखें बगल इसकी, ये मैंने पूरा दोस्तों पर खोल दिया, लेकिन बगल जो है ना वो साथ नहीं छोड़ रही जिस्म का। ये मेरा अंगूठा नीचे छुपा हुआ है, ये देख सकते हैं आप, पूरा पर मैंने ये यहाँ तक खोल दिया। ठीक है, बगल की माशाल्लाह से लेंथ अच्छी है। कटा हुआ कबूतर ऐसे ही था दोस्तों, तो मैंने ऐसे ही ले लिया। प्रोग्राम कोई नहीं था ये ख़रीदने का, स्पेशल इसके लिए नहीं गए।
ये यहाँ से भी देखें दूसरी साइड से। अब आपको शायद समझ आ जाएगी पल्ले की, ठीक है। हल्की सी लाली इसके परों में भी है। मैं भी ज़ा कबूतरों के क्रॉस में से बना हो तो बाकी ये ज़रूर बताइएगा जिनको पता है इस नस्ल के बारे में। हल्की सी लाली ये यहाँ पे भी आपको फ़ील हो रही होगी, ठीक है जी। बाकी ये ऊपर जो छट्टे हैं इनमें भी हल्की हल्की लाली ये देखें। तो मैंने नज़ीर ख़ान साहब के पास ही ऐसा परिंदा एक देखा था, लेकिन उसमें थोड़ा सा कम था इसकी निस्बत ना ब्लैक कलर। तो वो परिंदा जोधपुरी टाइप कबूतर उसको वो बोलते थे जहाँ से वो आया था। तो ये जनाब इसकी दुम देखे कैसी शानदार दुम है, और ये बुरा मना ही जा रहा है, मना ही जा रहा है। ये देखें आप कबूतर ये भी वैसे ही है, फ्लेक्सिबल कबूतर है। बात करें इसकी हड्डी की, इसकी हड्डी भी तकरीबन मादी से मिलती जुलती है। और ये जनाब जोड़ इसका भी ऊपर की तरफ बंद जोड़, दोनों के माशाल्लाह से बड़े बेहतरीन है। जोड़ से जज नहीं होगा कि नर कौन सा मादी कौन सी है, ठीक है दोस्तों। और ये जनाब इसके पंजे ये देख लें। बाकी ये परिंदा था दोस्तों। अब इसकी कीमत के बारे में बताता चलूँ तो दोस्तों ये 800 रुपये में मुझे मिला है, ठीक है। और मेरे ख़्याल से ये 800 रुपये में मुफ्त ही है। मुझे जहाँ पसंद आ जाए, जिस मर्ज़ी कलर में परिंदा पसंद आ जाए, मैं ख़रीद लेता होता हूँ दोस्तों। तो ये ज़रूर बताइएगा परिंदा मेरा कैसा लगा, जोड़ा मेरा कैसा लगा। तो इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।